ओल्ड इज गोल्ड में मैं आपका स्वागत करता हूं। स्वास्थ्य संबंधी चर्चाओं में आज मैं खुद ही आपके सामने हाजिर हूं। मुझे 2 दिन हो गया, गला बैठ गया, जुकाम हो रहा है, गले में खराश। हालांकि अधिक बोलना ठीक नहीं इस वक्त, लेकिन मैं जो उपचार ले रहा हूं और जिससे मुझे लाभ है वो घरेलू उपचार मैं आप लोगों को दूंगा। देखो, मनुष्य एक बार मरता है, बार बार नहीं मरता। तो मेरे बताए नुस्खे से हजारों आदमियों को लाभ मिलता है, और मुझे अगर थोड़ी हानि भी होती है तो वो गवारा है, वो कोई बुरी चीज़ नहीं। अब मैं आपको बताता हूँ कि अभी जो मौसम चल रहा है, इस मौसम के अंदर पूरा उत्तर भारत, पंजाब, राजस्थान, हरियाणा, मध्य प्रदेश वगैरह, राजस्थान शीतलहर की गहरी चपेट में है। सूर्य नारायण के 4-4, 5-5 दिन तक दर्शन नहीं होते। ऐसे में थोड़ी सी लापरवाही इंसान से होती है, कभी ठंडा पी लिया, कभी गर्म पी लिया। तो इसका जो सबसे पहला लक्षण होता है जुकाम खांसी होने का, सबसे पहले गले में खराश होती है। गले में खराश होती है। उसके बाद हाथ पांव टूटते हैं। उसके बाद खांसी आती है, बलगम आसानी से निकलता नहीं, भूख कम हो जाती है और कमजोरी आती है। तो अगर इसकी अंग्रेजी दवाइयाँ लो तो डॉक्टर पर्ची भर देते हैं। उन दवाओं के भी साइड इफ़ेक्ट भोगने होते हैं, गला सूखना और सूखना। कोई को तो दस्त बंद हो जाती है अंग्रेजी गोली से, कोई को है जो लूज मौसम लगने लगता है। अब मैं आपका ज़्यादा समय नहीं लूँगा, मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले मैं पर्ची सामने करता हूँ ताकि आप इसका फ़ोटो ले सकें। अब मैं बोल के बताता हूँ। देखो, गले की खराश, जुकाम और खांसी। देखिए, बहुत सरल, बहुत सरल। कच्ची फिटकड़ी लाएं, सफ़ेद वाली, और उसका पाउडर बना लें 50 ग्राम। सेंधा नमक 50 ग्राम। ये पाउडर बना के एक डिब्बी के अंदर आप रखते हैं। उसके बाद आपको क्या करना है, काली मिर्च 20 ग्राम, लौंग 10 ग्राम, हल्दी का पाउडर 15 ग्राम और सौंठ का पाउडर 15 ग्राम। मैं एक बार दोबारा बोल देता हूँ। कच्ची फिटकड़ी पाउडर सफ़ेद वाली का 50 ग्राम, सेंधा नमक 50 ग्राम। ये पाउडर एक डिबिया में भर के रखें, प्लास्टिक की डिबिया में, लोहे की में नहीं। उसके बाद आपको अलग से बनाना है काली मिर्च 20 ग्राम, लौंग 10 ग्राम, हल्दी पाउडर 15 ग्राम और सौंठ का पाउडर 15 ग्राम। तो 100 ग्राम तो हल्दी और सेंधा नमक हो गया आपके पास, और 60 ग्राम ये चारों चीज़ें हो गई। तो इन चारों चीज़ों का भी पाउडर एक अलग डिब्बी में रख लें। एक ये डिब्बी, एक ये डिब्बी, ऊपर नाम लिख दें। अब आपको और कुछ नहीं करना,
गिलास कांच का होना चाहिए। अगर किसी ने स्टील का गिलास काम में लिया है, लाभ नहीं करेगी दवाई। कांच का गिलास न हो तो चीनी मिट्टी का बर्तन। तो अब आप एक गिलास कांच का बड़ा वाला, उसमें गुनगुना पानी जो आपको सुहाता है, ठंडा नहीं, वो भर के, और एक चम्मच से आप आधा चम्मच तो ये कच्ची फिटकरी का पाउडर डालें, आधा चम्मच भी सेंधा नमक डालें, 1 चम्मच हो गया, और आधा चम्मच ये जो चारों चीज़ों का पाउडर है ये डालें। तो कहने का मतलब है कि आपको 1.5 चम्मच हो गया, और उस चम्मच को खूब हिलाएं गिलास के अंदर। हिला करके वॉश बेसिन के ऊपर खड़े होके मुंह पानी से भरा, ऐसे ऊंचा करना पड़ेगा। आप यूँ करेंगे ना तो वो यहाँ का यहीं रह जाएगा। आपका जो बॉर्डर है अंदर के मुंह का, वहाँ की झिल्लियों तक टच होना चाहिए। इस तरह 1 गिलास के आप 3 कुल्ली करें, और दिन के अंदर आप 2-2 घंटे के अंदर भी कर सकते हैं। आपका गला 2 दिन में भगवान ने चाहेगा तो ठीक हो जाएगा, कफ भी निकल जाएगा, बुखार भी नहीं आएगा, भूख भी लगेगी। देखो सारे अच्छे कंटेंट्स हैं, बस आपको गर्म पानी पीना है, और कोई नशा नहीं करना, और ठंडी हवा से बचना। ये घरेलू प्रयोग मैंने आपको दिया। आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो आप सब्सक्राइब कीजिएगा। देखिए मैं कमरे में ही बैठा हूँ ठंडी के अंदर, मेरी आवाज़ से भी आपको पता लग रहा होगा। अभी कल तो बोला ही नहीं जा रहा था, लेकिन हमने तो एक ही बात ठान रखी है, हमें मौत भी गंवारा है कि वो आता नहीं, आती है। तो परहित के अंदर अगर हम कुछ दुख भी पालें तो हमें 1% भी उसका मलान नहीं होगा। हमें तब खुशी होगी, हमें यूँ मालूम होगा कि हमें तूतनखामन का खजाना मिल गया, जब आप 10 लोग भी अगर कमेंट्स में लिख देंगे कि हमें इससे लाभ हुआ है।